टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का काम करता है। इसका काम लंग्स की क्लींजिंग करना होता है। इस तरह कपालभाति हमारी बॉडी में ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन भरने की क्षमता को बढ़ाता है। अगर हम कपालभाति नहीं करते हैं तब यही टॉक्सिन्स हमारी इम्यूनिटी को भी कमजोर करता है। हम किसी भी रोग से लड़ नहीं पाते हैं, इसलिए आपको कपालभाति रोज करना है। कपालभाति रोजाना करने से एंडोमॉर्फिन हार्मोन्स रिलीज होती है और एंडोमॉर्फिन हार्मोन्स को हैप्पी हार्मोन्स माना जाता है। एंडोमॉर्फिन हार्मोन्स के रिलीज होने के कारण ये तो जाहिर है कि अगर हम खुश रहेंगे तब हमारी बॉडी के सभी हार्मोन्स अच्छी तरह से काम करने लगेंगे और एंडोमॉर्फिन हार्मोन्स के रिलीज होने के कारण डिप्रेशन दूर होती है। आत्महत्या की प्रवृत्ति भी नहीं आती है। बहुत सारे लोग डिप्रेशन में डूब करके सुसाइड करते हैं, इसलिए अगर वे कपालभाति रेगुलर करते हैं तब उन्हें डिप्रेशन नहीं होगी और वे हमेशा खुश रहेंगे। रेगुलरली कपालभाति करने से हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम की क्लींजिंग अच्छी तरह से होती है। अस्थमा और साइनस जैसी प्रॉब्लम दूर होती है। कपालभाति करने से हम अपने स्टमक को अंदर की तरफ प्रेस करते हैं और फोर्सफुली ब्रीथ आउट करते हैं, जिसके कारण हमारी बॉडी में गर्मी पैदा होती है और इससे वेट लॉस होता है। कपालभाति थायराइड के रोगियों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। कपालभाति हाइपोथायराइड और हाइपरथायराइड को क्योर करता है। रेगुलरली कपालभाति करने से टाइप 2 टाइप्स की डायबिटीज दूर होती है। कपालभाति हमारे मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करता है। यह हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को क्योर करता है। कपालभाति करने से हमारे पेट में पानी की सुनामी आती है। इस तरह यह कॉन्स्टिपेशन को जड़ से दूर करता है। जो लोग कपालभाति करते हैं उनकी डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत ही ज्यादा अच्छी होती है। स्टूडेंट्स के लिए तो यह बहुत ही ज्यादा जरूरी है।